हेलो यूट्यूब फैमिली, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हैं? प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताइएगा। समर कुमार ऑफिशियल ब्लॉग में सभी लोग को स्वागत है। स्वागत करो। सब कैसे हैं? अब मैं आशा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने फैमिली में व्यस्त होंगे। देखिए दोस्तों, मैं फाइनली तैयार हो चुकी हूँ। अब जा रही हूँ वीडियो शूट करने। और ये साल कैसा लग रहा है? ये बहुत साल मतलब अच्छा लग रहा है, क्योंकि मेरे को तो अच्छा लग रहा है। पता ना आप सबको अच्छा लग रहा है कि नहीं, क्योंकि हमारी सासू माँ हमारे लिए खरीदी है। हमारी सासू माँ मुझसे बहुत प्यार करती है, बहुत बहुत हद से ज़्यादा। देखिए कैसा लग रहा है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। ठीक है, और आज का मेरा लुक कैसा है? ठीक है, अब मैं फाइनली तैयार हो चुकी हूँ, क्योंकि अब जा रही हूँ वीडियो शूट करने। आप लोग देख सकते हो। चलिए दोस्तों, अब मैं चल रही हूँ वीडियो शूट करने के लिए। आप लोग प्लीज़ प्यार आशीर्वाद दीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। मैं इतना मेहनत कर रही हूँ, फिर भी आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो दोस्तों। क्यों? आप सबको मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती है? बताओ। सभी लोग को आप लोग सपोर्ट करते हैं, हमारा कौन सपोर्ट करेगा दोस्तों? आप ही लोग ना सपोर्ट करेंगे, तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए, आगे बढ़ाइए और मुझे पसंद कीजिए। बाय बाय। हेलो यूट्यूब फैमिली, देखिए क्या कर रहे हैं। वीडियो तो अब शूट हो गया है, बहुत प्यारा प्यारा वीडियो शूट हुआ मैं की हूँ। ठीक है, कल मेरा वीडियो जा रहा है, डांस वीडियो। आप लोग देखना ना भूलिएगा और सपोर्ट भी कीजिए, आगे बढ़ाइए, क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ दोस्तों। और आपकी दोस्त के वीडियो कैसा लगता है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। देखिए कितना ठंडी है, इसमें मैं इतना मेहनत करती हूँ, सभी लोग अपने घर परिवार में हैं और मैं क्या कर रही हूँ, इतना ठंडी में वीडियो बना रही हूँ। आप लोग को दया नहीं आती दोस्तों, क्योंकि आप लोग सपोर्ट नहीं करते। सभी लोग को तो सपोर्ट करते। देखिए इतना ठंडी है और यहीं पे मैं वीडियो शूट की हूँ। देखिए वहाँ पे मेरा स्टैंड है और मैं हूँ और ये लोकेशन है। ठीक है, यहाँ पे और कोई है नहीं। बहुत ठंडी है भाई, देख लीजिए। अगर मैं झूठ बोलूँगी ना, कितना ठंडा हवा चल रहा है कि नहीं भाई लोग? देखिए इतना ठंडी में मैं वीडियो शूट करना आसान नहीं है भाई। देख लीजिए आप लोग, कितना ठंडी हवा चल रही है, देख रहे हैं ना। इसमें सारा वीडियो बनाना बहुत दिक्कत हो रहा है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। अब चल रही हूँ घर पे। देखिए कैसा मौसम हुआ है, ठीक है, और बहुत ठंडी हवा चल रही है, देख लीजिए आप लोग। बहुत ठंडी हवा चल रहा है। अब चल रही हूँ नीचे, वीडियो जा रहा है बहुत प्यारा प्यारा। ठीक है, आप लोग कल वीडियो मेरा पोस्ट होगा, आप लोग देखिएगा और सपोर्ट भी कीजिएगा। ठीक है, मैं आप लोग को वीडियो मेरा डांस अच्छा लगता है, कॉमेडी अच्छा लगता है, मैं कॉमेडी भी शूट करती हूँ। ठीक है, आप लोग सपोर्ट करना ना प्लीज़, सपोर्ट कीजिए और मुझे आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ। ठीक है, और मेरा तो रोज़ ब्लॉग नहीं जा रहा है, क्योंकि ठंडी का मौसम भी है और बहुत मेहनत कर रही हूँ दोस्तों। घर परिवार भी देखना और वीडियो बनाना इतना ठंडी में कोई आसान नहीं है। ठीक है, देखिए मैं छत पे हूँ और मेरा घर का लोकेशन, ये मेरा घर। देखिए वहाँ पे 2 कुर्सी, साइकिल और वो मेरा घर। आप लोग तो देख ही रहे हैं, वहाँ पे मेरा वीडियो शूट होता है। आप लोग देखिए, छत से लोकेशन दिखा रही हूँ आप सबको। छत से लोकेशन कैसा है नीचे के आप लोग देख सकते हो। और देखिए ये मेरा घर है, ये कटरीन जो दिख रहा है ना, वो मेरा घर है। इसी के सिधाई से वो मेरा घर है, देख सकते हैं। कैसे है मेरा घर? प्यारा है ना? आप लोग सपोर्ट कीजिए। ठीक है, और ये मेरी छोटी सासू माँ का है। ठीक है, इसी में आकर मैं वीडियो शूट करती हूँ, क्योंकि मेरा अभी सीढ़ी नहीं बना है। जब बरामदा ही नहीं बना है तो सीढ़ी कहाँ से बनेगा दोस्तों? ठीक है, आप लोग का प्यार आशीर्वाद रहा तो सब हो जाएगा। ठीक है, मैं मेहनत कर रही हूँ। आप लोग केवल एक लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, चैनल को फॉलो कीजिए, ढेर सारा प्यार आशीर्वाद दीजिए, तभी तो भी हो जाएगा। ठीक है, एक लोग कहावत कहते हैं कि क्या बोलते हैं, मानो जब जोड़ लगाता है तो पत्थर भी पानी बन जाता है। ठीक है, तो पत्थर से जब पानी निकल सकता है तो हम लोग इतना मेहनत करेंगे, इतना मेहनत करेंगे। जो मुकाम मैं सोच कर आई हूँ यूट्यूब पे, वो हासिल करके ही मानूंगी, चाहे जितना मेहनत मेरे को करना पड़े। ठीक है, आप लोग के बस साथ रहा तो मैं बहुत जल्दी से हासिल कर लूँगी, क्योंकि मैं उतना मेहनत करूँगी ना दोस्तों। जो मैं सपना यूट्यूब पे लाई वो सपोर्ट आप लोग करेंगे तो एक ना एक दिन ज़रूर मैं कामयाब हो जाऊँगी। ठीक है, किसे अपना कहा जाए, किसे अपना कहा जाए, सभी दिल तोड़ जाते हैं, सजा कर दिलों की महफिल अकेले छोड़ जाते हैं। क्योंकि हमारे हस्बैंड जी इतना ठंडी में हमको छोड़कर बाहर हैं।
ठीक है, कोई नहीं चाहता है भाई कि मतलब अपने परिवार से दूर रहे। क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग से ज़्यादा, लेडीज़ से ज़्यादा तो जेंट्स लोग का दुख है भाई, क्योंकि घर परिवार छोड़कर अपने माँ बाप फैमिली सब छोड़कर बाहर में रहना, कोई बाप रे बाप, बहुत दुख की बात है भाई। अगर ये भी सही है कि अगर नहीं जाएंगे तो हम लोग खाएंगे कहाँ से भाई। वही लोग को तो, अगर हमारे हस्बैंड जी चाहे कोई ना कमाए, अगर घर परिवार में अगर घर पे ही रहे तो कहाँ से खाएंगे हम लोग, बताइए। दुख तो सभी को होता है, क्योंकि मैं भी नहीं सोचती हूँ कि हमारे हस्बैंड जी बाहर जाए हमको छोड़कर, और वो भी नहीं चाहते हैं मैं अपने माँ बाप और अपने परिवार को छोड़कर जाऊँ। लेकिन क्या करेंगे दोस्तों, ये पेट ऐसा है ना कि घर छोड़कर, परिवार छोड़कर लोग शहर जाकर काला पानी पी रहे हैं। काहे लिए? हम लोग के लिए। हम लोग ऐसे हैं ना, इतना नखरा दिखाते हैं, इतना उन लोग को टॉर्चर करते हैं, इतना परेशान करते हैं अपने, हम हो या कोई लेडीज़ हो, ठीक है, लेकिन मैं भी खुद करती हूँ। मैं क्या बताऊँ, मैं खुद करती हूँ, अपने पति से झगड़ा करते हैं। क्या करें दोस्तों, जाने दीजिए। घर पर जब पता है मायके से माँ बाप का मतलब साथ छूट जाता है ना, जबकि ससुराल जब जिस दिन बेटी को विदाई लोग कर देते हैं ना, उसी दिन माँ बाप से बहुत नाता तो मतलब वो तो रिश्ता रहता ही है, बस बहुत कम हो जाता है लगाव। सबसे लगाव ज़्यादा अपने, कोई भी लड़की हो लेडीज़ हो, अपने हस्बैंड जी से ही हो जाता है। सारा दुनिया छोड़ देती है एक हस्बैंड जी के लिए। नहीं जी, सही बात है भाई। दिलो जान से मैं अपने हस्बैंड जी से, समझ जाइए, इतना मैं प्यार करती हूँ ना, वो शायद वो जगह कोई नहीं ले सकता है। इतना कॉल मैंने गाली आ रहा है मेरे मुंह से, इतना कॉल लोग कर रहे हैं ना, मैं परेशान हो जा रही हूँ फेसबुक से भाई। अगर जिसको पता होगा ना फेसबुक से कैसे मतलब कॉल बंद किया जाता है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं कुशीनगर ज़िला से हूँ, जो भी हमारे सिस्टर लोग कमेंट करना, ठीक है। जो लोग अगर हमारी कुशीनगर से हैं वो लोग कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि मैं परेशान हो गई फेसबुक से बहुत। कल मैं रो रही थी इसके लिए, मैं किसी सिस्टर के पास कॉल करके इतना रो रही थी कि एक बंद कर दो। सिस्टर बोली अच्छा 2-4 मतलब 1-2 महीना मतलब मैनेज करो, उसके बाद से बंद हो जाएगा, अपने आप ही हो जाएगा। न्यू है चैनल तो इसीलिए कॉल आ रहा है। अब क्यों रो रही हो? बहुत लोग तो रोते भी नहीं हैं, उन लोग को खुशी होता, तुम क्यों रो रही हो? दोस्तों मैं किसी से बात करना नहीं चाहती, हमारे लाइफ से है, ये तो मजबूरी है ना, ये तो मजबूरी है। अगर लाइव ना चलाए ना बात करें तो हमारा वॉच टाइम अभी तक बढ़ा नहीं है, तीसरे साल लगने वाला है, तीसरे साल। 2 साल तो मेहनत पानी में ही गया, लेकिन इस मतलब 2026 में बहुत उम्मीद मतलब बहुत उम्मीद आप लोग से मैं लगाई बैठी हूँ, क्योंकि आप लोग ज़रूर सपोर्ट करेंगे। मैं इतना मेहनत करूँ, इतना मेहनत कि आप लोग के दिल ऐसे जीत लेंगी, ठीक है। आप लोग को सपोर्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, बाय बाय। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, मैं बहुत मस्ती करती हूँ आप लोगों के बीच में, ठीक है। चलिए बाय बाय, लव यू।